दोस्तों ये लड़का एक कागज लेता है और इस लड़की के लंबे लंबे बालों को इसके आर पार कर देता है। फिर अपने जेब से कैंची निकाल कर इस कागज को बीच से काटना शुरू कर देता है, जिसके बाद इसके बाल को काट कर अलग अलग हो जाते हैं। दोस्तों लास्ट में इसके साथ ऐसा करता है जिसके बाद यह मुंह दिखाने के लायक नहीं होती है। बालों को काटने के बाद इसके बाल को कुछ इस प्रकार रख देता है। फिर बालों के ऊपर एक जादुई पाउडर को छिड़काने के बाद इस पर केमिकल का स्प्रे करने लगता है। इसके बाद यह रोने लगती है। दोस्तों आगे इसके साथ ऐसा होता है जिसको देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले हमारे तिरंगा को कितने लाइक एंड सब्सक्राइब मिलते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब वही लोग करना जो भारत से हैं। दोस्तों यह लड़का फाइनली जेब से एक रबड़ निकलकर पेपर के बीचों बीच डाल देता है। जैसे उस पेपर को नीचे की ओर खींचता है तो उसके बाल लंबे हो जाते हैं, जिसके बाद यह लड़की बहुत खुश होती है।